गोविंद रसोई में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए पापड़ भेलपुरी कॉर्न लेकर आए हैं। इसके लिए मैंने थोड़ी सी मटर ली है जो बॉइल्ड कर ली है, स्वीट कॉर्न लिए हैं बॉइल्ड कर लिए हैं, अनार के दाने लिए हैं, नमकीन ली है, हरा धनिया लिया है जो काट लिया है, अदरक लिया है जो कद्दूकस कर लिया है, लाल मिर्च लिया है, नमक लिया है, काला नमक लिया है, लेमन जूस लिया है, काली मिर्च लिए हैं, ये पनीर लिया है, एक आलू है बॉइल्ड जो छोटा छोटा काट लिया है, ये चाट मसाला लिया है, ये पापड़ लिया है मैंने। इसको मैं 2 भागों में बांट लूँगी, बीच से कट कर लूँगी इसको आराम से। गैस पे तवा रख दिया है, गैस की फ्लेम चलाएंगे, तवा को गरम करेंगे। तवा हमारा अच्छा सा गरम हो गया है। अब इस पर पापड़ रखेंगे, एक कपड़े से इसको हम आराम से सेकेंगे। पापड़ हमारा सॉफ्ट होना चाहिए, ताज़ा होना चाहिए, जब ये अच्छा सिकता है। पापड़ हमारा सिक के तैयार हो गया है। अब इसका हम कॉर्न बनाएंगे। ये मैंने कॉर्न बना लिया है, इसको अच्छी तरह से मैं प्रेस करूंगी दबाते हुए। इसको इसमें रखूंगी। ऐसे ही मैंने ये तैयार कर लिया है एक। अब इसकी मैं स्टफिंग तैयार करूंगी। मैंने एक बाउल ले लिया है, उस बाउल में मैं ये मटर के दाने डालूंगी, ये स्वीट कॉर्न डालूंगी, ये पनीर के पीस डालूंगी जो मैंने छोटे छोटे काट के रखे हैं। इसमें आलू डालूंगी जो मैंने काट के रखे हैं। इसमें आधी टेबल स्पून वाइट सॉल्ट डालूंगी। ब्लैक सॉल्ट डालूंगी, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें अदरक, लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अनुसार, आधी टीस्पून इसमें चाट मसाला ऐड करूंगी। इसमें चुटकी भर काली मिर्च, इसमें आधी टीस्पून लेमन जूस। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लूँगी। आप चाहे तो इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। इसमें हरा धनिया डालूँगी। अब इसको इसके अंदर इनको भरूंगी। ये घर में बहुत जल्दी से और बहुत आसानी से बन जाते हैं। कहीं होटलों में जाओ तो यही बहुत महंगा पड़ता है। अब इसमें मैं ये अनार के दाने डालूंगी। धनिया पत्ती, ये मैंने 0 नंबर का सेब लिया है वो इसके अंदर डालूंगी। आप चाहे इसमें बूंदी भी डाल सकते हैं और भी कोई नमकीन डाल सकते हैं। देखो ये हमारे पापड़ भेलपुरी कॉर्न कितनी जल्दी से तैयार हो गए। आप भी एक बार ट्राई करिए। यदि मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। राधे राधे। Missing someone